कर लेते हैं क्या? देखो मेरा नीचे से खींचो तो देखो जैसे तेरा ही वाला खींचे देखो दिखा। ऐसे ऐसे ए परवीन ऐसे देखो ना ऐसे। अरे है ना काउंटर से क्या मतलब है? फिर उधर सामान छोड़ के आएगा इधर नीचे। जा रहा क्या? एक दो खिंचा लेते हैं समझा।